हेलो दोस्तों, टेक्सटाइल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए फिर से एक अपडेट लेकर आया है जो है आईफोन यूज़र्स के लिए या फिर एप्पल यूज़र्स के लिए। तो दोस्तों, एप्पल ने जो है एक्सेप्ट कर लिया कि उन्होंने जो है आईफोन जिनकी बैटरी ख़राब हो गई है, जो जिनके बैटरी डिग्रेड होती गई है, पुराने आईफोन्स, उन्होंने उसका जो है स्लो कर दिया है। ये स्लो उन लोग ने किया क्योंकि उनका कहना है कि हम जो पुरानी बैटरी है वो प्रोसेस को ले नहीं पाएगी या फिर इट वोंट बी एबल टू कोप अप विद द परफॉर्मेंस दैट इज़ रिक्वायर्ड। तो आईफोन ने एक्सेप्ट कर दिया और इसके पीछे बहुत सारे लोग गुस्सा हो गए। कई सारे लोगों ने जो है केस कर दिया है एप्पल पे। और एप्पल ने जो है अभी एक स्टेटमेंट निकाला है जिसमें उन्होंने कहा है कि जल्द वो लोग एक रिप्लेसमेंट ऑफ़र चालू करेंगे जिसमें जिन जिन लोग की भी आईफोन की बैटरी डिग्रेड हो गई रहेगी या फिर पुरानी हो गई रहेगी, जो जिनका फ़ोन आउट ऑफ वारंटी रहेगा, उन लोग के लिए जो ये रिप्लेसमेंट ऑफ़र है जिसमें जो है आईफोन की जो बैटरी है दोस्तों, जो पहले 5,000 के आसपास की मिलती थी, अभी वो तकरीबन उनको मिल जाएगी 1885 की, मतलब 1800 या 1900 रुपये के आसपास में जो आपको नई बैटरी मिल जाएगी। ये रिप्लेसमेंट ऑफ़र में मिल जाएगी। ये ऑफ़र जो है दोस्तों शुरू होने वाला है जनवरी 2018 से। अभी तक तो डेट और इसके बारे में और ज़्यादा क्लैरिफिकेशन आई नहीं, बस अब तक इतना ही आया है। और iOS 11 में वो लोग एक और अपडेट डालेंगे जिसमें आपको पता चलेगा कि आपकी बैटरी की फ़िलहाल हालत कैसी है, क्या वो डिग्रेड हो गई है, क्या आपको बैटरी चेंज करने की ज़रूरत है कि नहीं है। तो ऐसी अपडेट हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे और हम आपको एप्पल से रिलेटेड, एप्पल बैटरी से रिलेटेड और भी न्यूज़ जैसे जो भी आएगी वो देते रहेंगे। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।